बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हेल्दी टीवी में आप तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। उम्मीद है आप तमाम दोस्त खैर और आफियत से होंगे। आज की वीडियो में जो नुस्खा आप दोस्तों के साथ शेयर करने लगा हूँ, ये सर्दियों को मद्देनज़र रखते हुए आपको बता रहा हूँ, क्योंकि सर्दियाँ आ गई हैं और सर्दियों में मौसम में तब्दीली की वजह से खांसी, नज़ला, गले का इन्फेक्शन, ज़ुकाम, गले का दर्द, अक्सर ऐसे मसाइल से दो चार होना पड़ता है, क्योंकि मौसम की तब्दीली की वजह से अक्सर ऐसा हो जाता है। तो उसके लिए इंतहाई आसान और सस्ता नुस्खा लेकर हाजिर हुआ हूँ। बच्चे, बूढ़े, जवान, ख़वातीन सब इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको बनाएं, इस्तेमाल करें और फ़ायदा हासिल करें। नुस्खा बताने के साथ साथ आप दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल हेल्दी टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो सेहतमंद रहने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। हल्दी 20 ग्राम, मुलट्ठी 20 ग्राम, किश्त शीरी 20 ग्राम, सौंठ 20 ग्राम, मिर्च सियाह 10 ग्राम। इन तमाम अशिया का आपने सफ़ूफ बना लेना है। सुबह, दोपहर, शाम आधी चम्मच चाय वाली पानी के साथ इस्तेमाल करना और छोटे बच्चों को एक चुटकी चटा देनी है। सिर्फ 3 या 4 दिन इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह नज़ला, गले का इन्फेक्शन, गले का दर्द और खांसी से छुटकारा मिल जाएगा। इसके लिए खांसी वाले जो मरीज़ हैं वो इसको कुछ दिन और बढ़ा लें, इसको इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह पुरानी खांसी, खुश्क खांसी, काली खांसी से भी जान छूट जाएगी। सादा आसान सा नुस्खा है, इस्तेमाल करें और अपनी दुआ में याद रखें। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए नुस्खे के साथ, एक नए टोटके के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।